हेलो दोस्तों, आज हमने सुबह सुबह उठा और बना दिया चिकन चिल्ली देसी स्टाइल में। और इसके लिए हम बहुत मेहनत किए। सुबह उठे 6 बजे से कटिंग पिटिंग किए और चिकन चिल्ली बना रहे हैं। और चिकन फ्राई करना है, प्याज को फ्राई करो, शिमला मिर्च थोड़ा फ्राई करो, उसका टमाटर काटो 8-10, उसको खूब अच्छे से भूजो। क्या है आगे हम उसका ये देखो सब मसाला हम क्या क्या डालें पूरा वीडियो में देखते जाओ। ऐसे चिकन चिल्ली बनाओ और स्वाद लो, खाने में एक नंबर है भाई। ये देखो हम अभी बैठे खाना खाने के लिए, बहुत मस्त है।